चुनिए है मैं पहलू बिजू चाचा ने खाली जगह में सब्जियां बोई थी तो इसका जवाब આવશે खेत में बिजू हमेशा हंसते रहने की सीख खाली जगह देता है तो फूल देता है त्रीजू काफिले पर डाकू टूट पड़े और लूटमार करने लगे चौथा पेड़ की छाया में बिजू चाचा को खाली जगह आ गई तो नींद आ गई पांचवा गाजर का रंग खाली जगह होता है तो लाल होता है प्रश्न नंबर जो कोष्टक से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पहलू सभी सब्जी या आलू खाली है, तो अधूरी है खुद को को जगाने को सिख कौन देता है तो सूरज देता है हम लोग बड़े होकर भी ईश्वर के बताए रास्ते पर नहीं चलते तो नेक रास्ते पर चौथु सच बोलने वाले बालक का नाम अब्दुल कादिर था पाँच में खेतों में मक्का और धान लहराते हैं प्रश्न नंबर तरण है प्रश्नों के उत्तर दीजिए जेमा पहलू है हरे रंग की सब्जियों के नाम बताइए तो हरे रंग की सब्जियां है करेला पालक मेथी की भाजी बंद गोभी भिंडी लौकी ककड़ी चचरिंडा कुंदरू गवारफली ककोड़ा आदि है। से कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है तो कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है।, कोमल भाव बहाने की सीख हमें कौन देता है तो कोमल भाव बहाने की सीख हमें हवा के झोंके देते हैं। चौथू अंधेरा कौन कर हरता है तो दीपक उजाला फैलाकर अंधेरा हरता है पांचवों से डाकू सरदार को किस बात का पछतावा हुआ तो डाकू सरदार को इस बात का पछतावा हुआ कि वह बड़ा होने पर भी ईश्वर के बताए अनेक रास्ते पर नहीं चलता छठ्ठू डाकुओं ने क्या प्रतिज्ञा ली तो डाकुओं ने फिर कभी लूटमार न करने की प्रतिज्ञा ली सातमु सांप किसको खा जाता है तो सांप मेंढक को खा जाता है आठमु मेंढकों ने परेशान होकर क्या किया मेंढकों ने परेशान होकर उपाय सोचा प्रश्न नंबर 4 गुजराती में अनुवाद कीजिए जेमा पहलू सभी सब्जियों में सब्जी सब्जियां मेरे बिना अधूरी है बधी शाक भाजी वो मारा वगर अधूरी है गाजर से हलवा बनता है तो गाजर थी हलवो बने से प्रश्न नंबर पाँच से सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए तो अपने सीधू वाक्य जो है हवा के झोंके कहते हैं कोमल भाव बहाते रहो बीजू दूध तथा पानी कहते हैं मिलो और मिलाते रहो

बच्चा और मैदान महाव्रो का अर्थ लिखिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए टूट पड़ना तो हमला कर देना वाक्य बन से चोरों को देखते ही लोग उस पर टूट पड़े बीजू से कड़क कर बोलना कठोरता से बोलना तो पिताजी कड़क कर बोले तो नौकर ने चोरी कबूल कर ली गले लगाना प्रेम करना अपनाना वाक्य बन से गांधी जी ने सबको गले लगाया धीरज धरना धैर्य रखना वाक्य बन से हमें दुख में धीरज धरना चाहिए त्यार नोक नोकझोंक करना तो छेड़छाड़ करना उग्र चर्चा करना तो वाक्य बन से दोनों भाई अपनी अपनी कमाई के बारे में नोक झोंक करने लगे छठों से बात काटना बीच में बोल उठना तो वाक्य बन से माँ बेटे की बातचीत चल रही थी कि बहन ने बात बीच से काट दी त્યાર પછીની વાત કરીએ તો 8મો પ્રશ્ન છે નીચે دیے گئے ಚಿತ್ರ کے ادھار پر 5 વાક્ય લખીے เจમા યહ گاؤں કા ચિત્ર હૈ સુબહ કા સમય હૈ સૂરજ નિકલ રહા હૈ આકાશ મે પક્ષી ઉડ રહે હૈ દૂર કુછ પેડ ઓર ઘર દિખાઈ દે રહે હૈ એક મંદિર ભી દિખ રહા હૈ મેદાન મે દો لڑکے گیند સે ખેલ રહે હૈ ત્યાર પછી